हेलो मिस शानली। मैंने आपके लिए बड़े ही प्यार से शायरी के कुछ अल्फाज लिखे हैं। अगर शायरी की एक भी लाइन अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो चलिए शायरी को शुरू करते हैं बिना समय को गवाए। चाहा है तुम्हें अपने अरमान से भी ज़्यादा, कि चाहा है मैंने तुम्हें अपनी अरमान से भी ज़्यादा, लगती हो हसीन तुम मुस्कान से भी ज़्यादा। शालिनी जी गौर फरमाइएगा कि चाहा है मैंने तुम्हें अपने अरमान से भी ज्यादा, लगती हो हसीन तुम मुस्कान से भी ज्यादा, मेरी हर धड़कन सिर्फ तुम्हारे लिए है। शालिनी जी मेरी हर धड़कन सिर्फ तुम्हारे लिए है, मांगो क्या मांगना है, क्या मांगोगे मेरी जान से ज्यादा, मेरी जान से ज्यादा। शालिनी जी ये वीडियो आपको कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर शायरी की एक भी लाइन अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू शालिनी जी, थैंक यू सो मच।